टॉप 3 रियल लाइफ सिमुलेटर गेम्स जिसमें ट्रेडर लाइफ भी शामिल है। तो इस वीडियो को जरा भी स्किप मत करना, वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और टेक कुसामा को जल्दी से फॉलो कर लो इस तरह की अच्छी वीडियोस के लिए। नंबर 3 पर हमारी गेम आती है बस सिमुलेटर अल्टीमेट। इसके ग्राफिक्स इतने रियलिस्टिक है, इसमें आपको डे नाइट का वेदर देखने को मिल जाता है और इसमें आपको कैरियर मोड और ऑनलाइन मोड भी देखने को मिल जाएगा। इसमें आपने कैरियर मोड में आपने लोगों को पिक करना होगा और डेस्टिनेशन तक पहुंचाना होगा। बड़े ही कमाल की गेम है, लाजमी से इसको ट्राई कीजिएगा, ये आपको प्ले स्टोर में अवेलेबल मिल जाएगी। नंबर 2 पर हमारी गेम आती है ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप ट्रेड करके पैसा कमा सकते हैं और इसके अलावा यहाँ पर आप अपनी बिल्डिंग बिल्ड कर सकते हैं, कैफेटेरिया बना सकते हैं, जो आम जिंदगी में आप कर सकते हैं वो आप इस गेम में कर सकेंगे। तो दोस्तों ये गेम अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करने जाएंगे तो वहां से आपको ये पैसों की मिलेगी, लेकिन आपका भाई है ना आपको एंड में डाउनलोड करने का तरीका बताएगा, तो वीडियो को एंड सेकंड तक लाजमी देखिएगा। फाइनली नंबर 1 पर हमारी गेम आती है ट्रक सिमुलेटर अल्टीमेट। जी हाँ दोस्तों, ये आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगी। तो दोस्तों इसमें आप पाकिस्तान रीजन सिलेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद सिटी भी सिलेक्ट कर सकते हैं, किस सिटी में आप अपना ऑफिस क्रिएट करना चाहते हैं। उसके बाद आप अपना ऑफिस क्रिएट करके आप एक कार्गो चला सकते हैं, ट्रक चला सकते हैं। उसके बाद ट्रक कैसे रात को लोग इतने बड़े ट्रक चलाते हैं, आपको ये गेम खेल के अंदाजा हो जाएगा। तो लाजमी से इसको भी ट्राई कीजिएगा। तो हम चलते हैं ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर को डाउनलोड करने के लिए। तो सिंपल जाना है गूगल पे, वहां पे जाके सर्च कर लेना है APK ZUB। जैसे सर्च करेंगे पहली साइड है कि वहां पे जाके सर्च कर लेना है ट्रेडर। जैसे सर्च करेंगे आपके पास ट्रेडर लाइफ सिमुलेटर की पोस्ट आ जाएगी, आपने इस पे क्लिक करना और इसको डाउनलोड कर लेना है। कैसी लगी ये वीडियो जो कमेंट करके लाजमी बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।